अरे विक्रम, बस कब आएगी पता नहीं। चल टाइम पास करते हैं। बता, तूने बचपन में कभी स्कूल से भागकर मूवी देखी? नहीं यार, ऐसा कोई काम नहीं किया। छोड़ना यार, बस कब आएगी बस ये सोच रहा हूँ। अच्छा ठीक है। बता, कभी किसी लड़की को देख के फ्लर्ट किया है? भाई, नहीं किया तो नहीं किया। क्या करवा के मानेगा तू? अच्छा अच्छा छोड़। एक बात बता, अगर आज तू बड़ा आदमी बन गया तो सबसे पहले क्या करेगा? सबसे पहले तुझे छोड़ दूंगा भाई, तुझसे फिजूल सवाल और नहीं झेले जाते। अबे यार, मैं तो बस टाइम पास कर रहा हूं। अच्छा, आखिरी सवाल। तूने आज तक किसी को हाँ में ना बोला है, सिर्फ बात टालने के लिए? हाँ, अभी तुझे। अब चुप रहेगा या और सवाल करेगा? अरे भाई, बस आ ही रही है। आराम से बैठ और कूल हो जा।